गुड मॉर्निंग बच्चों, वेलकम टू स्टडीज। अब हम आपको फोनिक साउंड ई का प्रयोग समझाते हैं। तो देखिए, ई हमारी है, उसका ए की मात्रा का प्रयोग होता है। जैसे ये डा से डी, ई से ए का प्रयोग हुआ है और एन ना से एन, तो हम बोलेंगे इसको डी ई एन डैन। ऐसे ही टी ई एन टेन, एच ई एन हैन, आर ई डी रेड, बी ई डी बैड, एन ई टी नेट, बी ई डबल एल बेल, एन ई एस टी नेस्ट। देखिए, डी ई एन डैन, डैन मीन्स होती है गुफा। टी ई एन टेन, टेन मीन्स होता है 10। एच ई एन हैन, हैन मीन्स होती है मुर्गी। आर ई डी रेड, रेड मीन्स लाल होता है। बी ई डी बेड, बेड मीन्स बिस्तर होता है। एन ई टी नेट, नेट मीन्स जाल होता है। बी ई डबल एल बेल मीन्स घंटी होती है। एन ई एस टी नेस्ट, नेस्ट मीन्स घोंसला होता है। तो देखिए, अब हम यहाँ पर ई डी साउंड का प्रयोग बताएंगे। जैसे बी ई डी बैड, एल ई डी लेड, आर ई डी रेड। ई डी को हम ऐड बोलते हैं। बी ई डी बैड, एल ई डी लेड, आर ई डी रेड। ई एन को हम एन बोलते हैं। एच ई एन हैन, एम ई एन मैन, पी ई एन पेन। ई टी को हम ऐड बोलते हैं। जे ई टी जेट, एल ई टी लेट, एन ई टी नेट। ऐसे ही ई डबल एल को हम एल पढ़ते हैं, तो बी ई डबल एल को बेल बोलेंगे। एफ ई डबल एल को फैल बोलेंगे। टी ई डबल एल को टेल बोलेंगे। ई एस टी को एस्ट बोलते हैं, तो बी ई एस टी को बेस्ट, जी ई एस टी गेस्ट, एन ई एस टी नेस्ट। ओके बच्चों, नाउ क्लास इज ओवर, सी यू टुमारो।